ए अरे सुनो तो सही। अगर तुम मुझे अब भी महसूस करती हो तो अपने आँखों की लाली जो रो रो कर लाल पड़ गई है मेरे मरने के बाद, अपने गालों पर लगा लो। और मेरी कब्र जहाँ पे मैं लेटा हूँ उसका फूल अपने बालों में सजा लो। और ये क्या, तुम्हारे माथे की बिंदी गायब कहाँ है? कहाँ गायब है भाई? उसे उस बिंदी को अपने माथों पे सजा लो। और ये क्या, तुम्हारे बदन पे सफ़ेद साड़ी की तरह मेरे दिल में चुभ रही है। यही सफ़ेद साड़ी जो तुम पहन रखी हो मेरे दिल में चुभ रही है। अब इसमें थोड़ा रंग भरो और मेरे लिए तुम ज़िंदगी को हँस कर जियो। और हाँ, ये जो तुम्हारे हाथों की टूटी हुई चूड़ियाँ हैं ना, वो मेरे सीने में चुभ रही हैं। मैं इसे तुम्हारे हाथों में खनकते हुए देखना चाहता हूँ। समझ रही हो ना? और अब तुम मुझसे और तुम में केवल अब इतना ही फ़र्क है। मुझ में और तुम में केवल इतना ही फ़र्क है, तुम मिट्टी के उस तरफ हो और मैं मिट्टी के इस तरफ हूँ।